अबे क्या हो गया तुझे यार, सबके साथ रहने वाला जो अलग घूमने लग गया। और वो जो तूने ये दोस्त बनाए हुए हैं ना, जो तुझे मतलब पे याद करते हैं, पीठ पीछे तेरी इतनी बुराई करते हैं। अरे मेरे भाई, मैं खुश हूँ, कोई मेरी बात तो करता है। बुरा कहता है तो क्या हुआ, कम से कम याद तो करता है। और कौन कहता है कि सिग्नेचर और नेचर बदलते नहीं, बस एक चोट लगने की देरी है। अगर चोट उंगली पे लगे तो सिग्नेचर बदल जाता है, और अगर दिल पे लगे तो मेरे भाई नेचर बदल जाता है।